أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. سورة أعراف کی دو آیتیں ہیں 186 اور 87. فرمایا من یضلل اللہ فلا ہادی لہ, جسے اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہے. وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ, اور اللہ تعالیٰ چھوڑ دیتا ہے ان کو ان کی گمراہی میں بھٹکتے ہوئے. آپ سے لوگ سوال پوچھتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے, یسألونک عن الساعة, لوگ اے پیغمبر لوگ آپ سے قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں, ایان مرساها, کہ اس کے واقع ہونے کا کون سا وقت ہے, وہ کب واقع ہوگی, کب برپا ہوگی. قل, اے پیغمبر آپ فرما دیجئے, انما علمها عند ربی, کہ اس کا علم تو صرف میرے رب کے پاس ہے. لا یجلیہا لوقتہا الا ہو, اس قیامت کو اس کے وقت کے اندر کھول کر کے اللہ ہی دکھا دے گا. جس وقت میں قیامت ہونے والی ہے اس وقت کو اللہ تعالیٰ ہی کھول کر دکھا دے گا, یعنی جب واقع ہوگی تو دکھا دے گا کہ یہ ہے قیامت. ثقلت فی السماوات والارض, یہ قیامت آسمانوں اور زمین کے اوپر ایک بوجھ ہے, بھاری ہے. لا تأتیکم الا بغتہ, یہ جب آئے گی تمہارے اوپر تو اچانک آئے گی, یہ جب آئے گی تو اچانک آئے گی. یسألونک کأنک حفی عنہا, اے پیغمبر یہ لوگ آپ سے اس طرح سوال کرتے ہیں قیامت کے بارے میں جیسے کہ آپ نے ٹھیک ٹھیک ایک گھڑی اور سیکنڈ آپ نے تحقیق کر لی ہے اس کی, یعنی جبکہ ایسا نہیں ہے. قل, آپ فرما دیجئے ان سے, انما علمها عند اللہ, قیامت کا ٹھیک ٹھیک علم صرف اللہ کے پاس ہے. ولیکن اکثر الناس لا يعلمون, لیکن اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے. پہلی جو آیت ہے اس کا تعلق پیچھے سے ہے, کل جو ہم نے آیات پڑھی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے بارے میں فرمایا کہ تم لوگ غور کیوں نہیں کرتے, آپ کی ہستی میں غور کرو, آپ کے سامنے ہے یہ, تو جب غور کرو گے تو ان کا سچا ہونا تمہیں خود سمجھ میں آئے گا. دوسرا یہ کہ آسمان اور زمین کی جو زبردست سلطنت ہے, ایک سلطنت ہے نا, ایک پورا نظام ہے, غور کرو گے تو یہ تمہیں یہ بھی اس حقیقت تک پہنچائے گی کہ جب کوئی اس کا سلطنت یہ ہے اور کوئی بادشاہ ہے تو ظاہر ہے اس نے انسانوں جیسی عقل اور سمجھ والی مخلوق جب بنائی ہے تو انسانوں کے ساتھ بھی تو اس کا کوئی رابطہ ہونا چاہیے, کوئی اس مقصد ہوگا ہمارا. تو اس پر غور کرو گے تو یہ بھی تمہیں اسی نتیجے پر پہنچائے گی کہ ضرور پھر کوئی اللہ کا پیغمبر بھی ہونا چاہیے اور انسانوں میں سے ہونا چاہیے. اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں, تو آپ غور کر لو, ان کی باتیں سن لو, خود بخود دل کہے گا کہ یہ سچ ہے. اور تیسری بات یہ فرمائی تھی کہ دیکھو اپنی موت کے بارے میں سوچ لو, کیا پتہ کس وقت آ جائے. تو کوئی دنیا, اس کا تو انکار کافر بھی نہیں کرتا کہ موت آتی ہے, تو اور کسی کو معلوم نہیں کہ کب آ رہی ہے. تو یوں فرض کر لو کہ ابھی ہو سکتا ہے تھوڑی دیر بعد موت آ جائے, تو اگر یہ قیامت اور جنت اور جہنم وہ یہ ساری چیز سچی نکلی تو میں کیا کروں گا. تو ابھی سے غور کر لو,
ये तीन बातें फरमाई थी। उसके बाद फरमाया ये आयत है वमई युद्लिल्लाहु, पहले तो ये फरमाया था कि इसके बाद फिर किस बात पर ईमान लाएंगे, कुरान पर और इन चीज़ों पर अगर ईमान नहीं लाते फिर कौन सी बात रह गई है। अब अगली आयत यह है कि जिसको अल्लाह गुमराह कर दे उसको कोई हिदायत नहीं दे सकता। ये इशारा ये दौरा ज़रा मुसलमानों को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी है और कुछ हकायक को तस्लीम करना है कि सारे ही लोग मुसलमान नहीं हो जाएंगे। ऐसा होता तो रसूलुल्लाह सल्लम के हाथ पर होते, आपसे बढ़कर ना पहले कोई हुआ ना आइंदा होगा। आपके हाथ पर अगर सारे मुसलमान नहीं हुए तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला का कुछ हिकमत अल्लाह की इसी में है। अब यह कि ये बदबख्ती है कि जो कुफर पर रहेंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने जन्नत भी बनाई है जहन्नुम भी बनाई है, कुछ मखलूक तो उसके लिए भी है। और खैर और शर दुनिया में नेकी बदी ये दोनों चलेंगे, इसी से तो नेकी का पता चलता है, इसी से तो मुखलिसीन का पता चलता है। अगर सारे अमन ही अमन हो तो एक ही माहौल हो, दीन की बहुत ज़्यादा दीन पर अमल करने से दुनिया की नियमतें मिलें तो फिर क्या पता कि अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं दुनिया के हुसूल के लिए कर रहे हैं, अल्लाह की मोहब्बत में अल्लाह के रसूल की मोहब्बत में कुर्बानियाँ दे रहे हैं या दौलत हासिल करने के लिए इज्जत हासिल करने के लिए कर रहे हैं, तो नहीं पता। ये तो कई हिकमतें हैं इसमें। तो ये तय है कि सब लोगों के बारे में आप मत समझो कि वो हिदायत पर होंगे, कुछ लोग हैं जिनको अल्लाह ताला अगर हिदायत ना दे, और उसमें भी कसूर उन्हीं का होता है कि जब कोई आदमी अपने कसद और इरादे से एक अरसे तक हिदायत को ठुकराता है तो फिर अल्लाह ताला भी उसको उसी पर छोड़ देते हैं कि जाओ फिर अब तुम्हें हिदायत नहीं मिलेगी, तो वो अपनी गुमराही में भटकते रहते हैं, इसी में सारी ज़िंदगी रहते हैं। तो बहुत से लोग आपको नज़र आएंगे, आप लोग अपने यानी दीन की दावत भी दें और सब कुछ करें, लेकिन अगर लोग कुछ लोग आपको ऐसे नज़र आएँ तो मायूस होने की बात नहीं है, ये कुछ अल्लाह की हिकमत भी है, ऐसा होता है। और उसके बाद जो अगली आयत है ये उन बदबख्तों का एतराज़ था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेकदरी थी। उस सवाल के ज़िम्न में भी बड़ी हिकमतें आ गईं, यस अनूनका आनिस साती अय्याना मुरसा, ऐ पैगंबर ये आपसे सवाल करते हैं क़यामत के बारे में कि उस क़यामत के बरपा होने का वक्त कौन सा है, ये सवाल करते हैं आपसे। सवाल करना तो कई मकसद हो सकते हैं ना सवाल के, एक तो सवाल करने का मकसद ये हो सकता है कि कोई मोहब्बत में ही और कोई बदगुमानी नहीं है वैसे ही पूछ लेता है कि क़यामत कब होगी, ईमान वाला वो भी पूछ सकता है। और कोई सवाल करने वाला इस नीयत से भी सवाल कर सकता है, ये समझता है कि अल्लाह के पैगंबर को सारी बातों का इल्म है तो क़यामत के वाक़े होने का भी इल्म होगा, ये भी एक सवाल का सवाल करने का पीछे मुहर्रिक और मंशा ये भी हो सकता है। और एक मंशा ये है कि एतराज़ करना मकसद है कि आप दावा करते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं, और यहाँ यही था, आप दावा करते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं और धमकी देते हैं क़यामत आने वाली, अच्छा बताओ क़यामत कब आएगी, अगर आप अल्लाह के रसूल हैं तो फिर आपको पता होना चाहिए, क़यामत का भी पता होना चाहिए, जिसका आप हमें डरावा देते हैं जिसकी आप धमकियां देते हैं क़यामत आएगी और सारा निज़ाम ख़त्म हो जाएगा और फिर हिसाब किताब होगा और एक ये आर्जी एक ज़िंदगी का जो कुछ भी है ये आर्जी है और वो होगा असल हकीकी ज़िंदगी वहाँ से शुरू होगी, तो ये बताएं कब है। तो मकसद दिल से कोई किसी बात की गोया के हकीकत में हकीकत मालूम करना नहीं, मकसद नहीं है, मकसद एतराज़ करना है कि अगर आप रसूल हैं तो आप बताएं क़यामत कब है, ठीक ठीक वक्त बताएं। तो अगर रसूल आप नहीं वक्त बताते हैं तो अलैहिस्सु बिल्लाह इसका मतलब फिर आपका दावा ठीक नहीं, आपको ये दावा नहीं करना चाहिए कि आप अल्लाह के रसूल हैं अल्लाह के नबी हैं। तो देखें अल्लाह ताला इसके जवाब में क्या फरमाते हैं, यहाँ हमें पता चल जाएगा कि अल्लाह का जो रसूल और नबी होता है उसकी क्या हकीकत है। अच्छी तरह समझ लें, फरमाया यस अनूनका आनी साथ ही अयान मुरसाहा, ये लोग आपसे सवाल करते हैं क़यामत के बारे में, सा
قیامت کا نام ہے ساعہ, اور عربی میں ساعہ کہتے ہیں گھڑی کو, گھڑی. کہ قیامت کا نام گھڑی کیوں رکھا؟ کہ گھڑی اس لیے رکھا کہ وہ گویا اللہ کے علم میں ایسے ہی ہے جیسے ہم ایک گھڑی سمجھتے ہیں. ایک گھڑی بھر, گھڑی بھر تھوڑے سے دیر میں ایک چیز ہونے والی ہے, تو اس کو تو انسان سمجھتے ہیں نا, وہ دور ہے, پتہ نہیں کب ہے. اللہ کے علم میں کوئی زیادہ زمانہ نہیں ہے, وہ ایک گھڑی ہے جو جلد آنے والی ہے. اور اس لیے بھی اس کو ساعہ کہتے ہیں کہ جیسے گھڑی ایک چھوٹ تھوڑا سا وقت ہے نا, مدت ہے, تو قیامت میں جو حسابات کتابات جو سسٹم ہوگا جب چلے گا تو اتنا تیزی سے ہوگا جیسے ایک گھڑی میں کوئی کام ہو. اس کا نام ساعہ رکھا ہے, گھڑی. تو آپ سے اس گھڑی کے بارے میں پوچھتے ہیں, ایان مرساہا, کس وقت وہ برپا ہوگی, واقع ہوگی وہ گھڑی. قل, آپ کہہ دیجئے, انما علمها عند قل انما علمها عند ربی. اے پیغمبر, آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اس کا جو علم ہے نا, کہ وہ کس وقت کون سے زمانے میں واقع ہوگی, اس کا ٹھیک ٹھیک علم میرے رب کے پاس ہے. اس کا علم میرے رب کے پاس ہے, یعنی میرے پاس اس کا علم نہیں ہے. صرف میرے پاس ہی نہیں, کسی کے پاس بھی نہیں. آگے فرمایا, لا یجلیہا لوقتہا الا ہو, لا یجلیہا, اس کو منکشف نہیں کرے گا. لوقتہا اے فی وقتہا, یعنی اس کو اس کے اپنے وقت میں کھول کر نہیں دکھائے گا سوائے اس کے کوئی اور. اس قیامت کو خاص اس کے وقت میں کھول کر دکھائے گا وہی. اس قیامت کو جو قیامت کا وقت مقرر ہے اب کے اللہ کے علم میں, اس خاص وقت میں اس قیامت کا مشاہدہ کروائے گا صرف اللہ تعالی. وہ ٹھیک کون سا وقت ہے, یہ اللہ نے اپنے پاس اس کا علم رکھا ہے, کسی کو نہیں دیا. لا یجلیہا لوقتہا الا ہو, یہ جو عربی کا اسلوب ہے نا, یہ بتاتا ہے کہ کسی اور کو علم نہیں ہے سوائے اس کے. تو اللہ تعالیٰ نے قیامت کے ٹھیک ٹھیک واقع ہونے کا وقت کسی کو بھی نہیں بتایا, وہ اپنے پاس رکھا ہے. بس یہ فرمایا کہ قیامت آئے گی, یہ بتا دو سب کو, آنے والی ہے. ثقلت فی السماوات والارض, قیامت کی ایک اور صفت بیان کی, اس کی ایک خصوصیت بیان فرمائی کہ یہ آسمانوں اور زمین کے اوپر بھاری ہے, یا آسمانوں اور زمین پر اس کا بوجھ ہے. دو معنی ہیں اس کے, دونوں صحیح ہیں. ایک یہ کہ جب زمین اور آسمان, جب یہ قیامت برپا ہوگی تو یہ زمین اور آسمان تباہ اور برباد ہو جائیں گے, یہ معنی ہے ان پر بھاری ہے, ان میں سے کوئی نہیں رہے گا. اور ایک معنی یہ ہے کہ زمین اور آسمان پر اس کا بوجھ ہے, یعنی زمین اور آسمان کے اوپر اندر رہنے والی مخلوق قیامت کے خوف کا بوجھ ذہن میں رکھے ہوئے ہے. اے انسانوں اور جنوں, صرف تم غافل ہو, آسمانوں کے فرشتے, زمینوں کی ساری مخلوق, سب کو قیامت کا پتہ ہے. اور وہ ایک خوف, ایک دہشت, ایک بوجھ ذہن میں رکھتے ہیں, قیامت آنے والی ہے, یہ عارضی ہے جو کچھ ہے. ایک اور معنی بھی ہے, کہتے ہیں کہ کوئی جانور حاملہ ہو جانور کے پیٹ میں بچہ ہو, تو کیا کہتے ہیں, دیکھ کر کہتے ہیں نا کہ جانور کے پیٹ میں بوجھ ہے, حمل ہے. مطلب یہ ہے کہ کسی وقت بھی بچہ جان لے گا. تو زمین اور آسمان
कायम होने के बाद अगला फैसला क़यामत का है, तो ये ऐसे ही है कि ज़मीन और आसमान ने ये बोझ उठाया हुआ है, ये हमल उठाया हुआ है, और ये होकर रहने वाली चीज़ है, कोई दूर नहीं है। जैसे जानवर का अगर हमल है ना, तो हमल के बाद क्या है, उसके बाद हमल को पैदा होना है और क्या। तो आसमान और ज़मीनों पर इसका बोझ है, ये खौफ है उस मखलूक में, या ये कि वो इसको गोया अपने पीछे उठाए हुए हैं उन्होंने, या ये कि जब वो वाकई होगी तो ये क्या ज़मीन और आसमान अपनी जगह पर नहीं रहेंगे, तो ये उनके ऊपर बहुत भारी है, उनके लिए इस एतबार से भारी है और वजनी है। ला तातीकुम इल्ला बग्ततन, ये जब भी आएगी तुम्हारे पास अचानक आएगी, क़यामत जब भी आएगी अचानक आएगी, मतलब ये है कि अल्लाह ताला उसको लाएंगे, क़यामत को बर्पा तो अल्लाह ताला करेंगे, लेकिन किसी को भी उससे पहले उसके आने की खबर नहीं देंगे, इल्म नहीं देंगे, इतना इल्म दे दिया कि क़यामत आएगी, जब वो हादसा होगा तो बस होगा तो नज़र आएगा, उससे पहले किसी को इतला नहीं होगी कि कब होने वाला है। सो यानी ठीक ठीक जो वक्त होता है, अलामात तो बताई हैं खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बड़ी निशानी है क़यामत की, क्योंकि आप आखिरी जब पैगंबर हैं तो खुद समझ लेना इंसानियत से और अल्लाह को क्या लेना देना, अब क्या बाकी रह गया, सबसे आखिरी पैगंबर आ गए, उसके बाद खात्मा ही होगा। और फिर फरमाया यस अलूनका अन्नका हफीयुन अना, ये आपसे ये लोग इस तरह सवाल करते हैं गोया कि आप तहकीक कर चुके हैं, यानी उसका ठीक ठीक सेकेंड मिनट घंटा दिन तारीख इस तरह बार बार पूछते हैं, तो ये बताना चाहते हैं अल्लाह ताला के ऐसा कोई भी नहीं किसी को इतना इल्म है कि वो ठीक ठीक उसके घंटे मिनट सेकेंड को भी उसने नाप तोल करके हिसाब किताब करके रखा हो, ऐसा है नहीं, जैसे ये बार बार पूछते अच्छा बताएं कब हो रही है, ठीक ठीक वक्त बताएं, और आप क़यामत, और बार बार ये सवाल करते थे क़यामत बताएं जी, आप क़यामत की बात करते हैं। कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह, आप इनसे कह दीजिए कि इसका इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है, ठीक ठीक कि वो कब वाक़ होगी। वलाकिन्ना अक्सर अन्नास ला यालमून, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। आखिरी बात अर्ज करता हूँ, चूँकि इससे मुतल्लिक आगे भी आयात हैं जो कल इंशाल्लाह उसमें जो इसकी आधी बात बाकी है वो वहाँ हो जाएगी। यहाँ ये फरमाया कि एक तो कि क़यामत का ठीक ठीक वक्त कब बरपा होगी किसी को नहीं, खुल कर फरमाया कि बता दो कि सिर्फ मेरे रब के पास इसका इलम है। देखें ये पैगंबर के सच्चा होने की दलील है, पैगंबर के सच्चा होने की अल्लाह बिल्ला, कोई झूठा हो तो बता देना, कोई एक 2000 साल जो लोग मौजूद हैं सामने उनमें से 100 साल से ज़्यादा तो कोई नहीं जिंदा रहेगा ना, 500 साल की तारीख दे दे, नकल नहीं, ये है वो सच्चाई और हकानियत कि ये अल्लाह की तरफ से नाज़िला, नबी करीम से अपनी तरफ से कुछ नहीं फरमा रहे, ये नाज़िला का आप ये बताएं कि इसका इल्म किसी को नहीं है, भाई मुझे भी नहीं है, मुझे भी इसका इल्म ठीक ठीक नहीं है कि ठीक किस वक्त वाकई होगी, नहीं पता, लिहाजा जो बात मैं बताता हूँ जितनी इल्म मुझे दिया जाता है, जो मुझे मैं बताता हूँ जिसका पता है वही बताता हूँ, और वो सच है उस पर यकीन करो, जिसका नहीं पता मैं कह रहा हूँ इसका नहीं पता। लेकिन आगे जो फरमाया फिर दोबारा कि आपसे इस तरह पूछते हैं जैसे कि आप एक एक चीज़ का तहकीक करके छोड़ा हुआ है आपने घंटा मिनट और तारीख वगैरह, यानी ये एक ये जो इस तरह फरमाया ना ये इसलिए फरमाया कि इसकी ज़रूरत ही क्या आपको, अक्सर लोग नहीं जानते इस बात को कि ये इल्म अल्लाह के पास है, और किसी नबी और रसूल के लिए इतनी तफसीलात से जानना ज़रूरत ही नहीं है, क्या ज़रूरत है एक पैगम्बर को कि वो ये चीज़ें जाने, कि अगर वो नहीं जानता तो उसकी कोई रसालत में और उसके मर्तबे में कोई कमी है, हरगिज़ नहीं। ये तो इनको कहते हैं तकवीनियात, नबी सबसे बड़ा आलिम होता है किसमें, शरीयत में, रूए ज़मीन पर अल्लाह के बाद नबी से बड़ा कोई आलिम नहीं होता, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वलीन आखरीन में सबसे बड़े आलिम।
जिन्नों में, फरिश्तों में, इंसानों में रसूलुल्लाह से बढ़कर किसी को इल्म नहीं अता किया गया। तो वो वही है इल्म, इल्म मारिफत जो अल्लाह को पहचानना है, और इल्म शरीयत, इल्म नबुवत। ये है, ये थोड़ी है कि रॉकेट कैसे बनेगा ये भी अल्लाह के रसूल का इल्म था, एटम बम कैसे बनता है ये भी अल्लाह, फजूल बात है। तो मनसब से नीचे वाली बात हो, इन चीज़ों का क्या ताल्लुक है नबुवत से, इन चीज़ों का कोई ताल्लुक नहीं है। इसी तरह क्यामत कब वाक़ होगी ये खुदाई काम है, जो कारखाना जिसने बनाया वो कब तोड़ेगा ये उसका, हमारा काम ये कि इसके अंदर रहते हुए हमने किन कवानीन का एहतराम करना है, किन हिदायात के मुताबिक चलना है, किस चीज़ को किस तरह इस्तेमाल करना है, किस चीज़ को किस तरह नहीं इस्तेमाल करना, किस खाने में किस हदूद में जाना है, किस में नहीं जाना है। अगर हम इस कारखाने के अंदर रहते हुए हम एक अच्छी खुशगवार ज़िंदगी गुजारना चाहें और बेहतरीन ज़िंदगी, इसके लिए बादशाह एक लीडर नुमाइंदा अपनी तरफ से मुतय्यन कर देता है कि इसको सारी चीज़ों का इल्म है, जो मैंने दस्तूर कानून बनाया इनको दे दिया है, इनसे पूछ पूछ करके अमल करें। अब उनसे कोई पूछे कि इनको गिराएंगे कब, इसको ख़त्म कब होगा, इसके ऊपर क्या है, इसके नीचे क्या, तो बेमकसद चीज़ें। इसलिए कि अगर इसका इल्म हो गया तो क्या फ़ायदा, इल्म ना हुआ तो क्या कमी है। असल चीज़ क्या है कि क़यामत आने से पहले तैयारी करो, क्या आमाल करने, वो आमाल अल्लाह के नबी बता रहे हैं क़यामत कब आएगी कब नहीं आएगी, उससे तुम्हें क्या बहस। तो ये गलत फहमी लायान हुआ, इसलिए फरमाया कि अक्सर लोग इसकी हकीकत नहीं जानते कि ये कोई सीखने की चीज़ें नहीं है ना जानने की चीज़ है कि क़यामत का ठीक ठीक वक्त बता दो, उससे तुम्हें क्या फ़ायदा मिलेगा, आपको क्या फ़ायदा होगा। तो फजूल मालूमात हुई ना, तो ऐसे लोगों को बहुत आदत होती है फजूल मालूमात। कि जिन चीज़ों का ताल्लुक आपकी अमली ज़िंदगी से है कि आप वो सीख, आप ये बताएं कि मैं अल्लाह का प्यारा बंदा कैसे बन सकता हूँ, मैं अल्लाह का फरमाबरदार कैसे बन सकता हूँ, मैं किन कामों से बचूँ कि अल्लाह ताला को वो नापसंद है, मैं कौन से काम करूँ कि जो अल्लाह को पसंद है जिसके नतीजे में अल्लाह मुझे इनाम देंगे, और कौन से कामों से बचूँ जिन पर मुझे सजा हो सकती है। ये है काम की चीज़, खुदाई कामों में दखल अंदाजी। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवालात करना भी बेअदबी और गुस्ताखी है। अल्लाह के रसूल की कदर नहीं जाने के, वो आपको तरबियत करने आए, आपको तज़किया करने के लिए आए, आपको भंगी चमार और गटर के कीड़े से निकाल कर शहजादा बनाने आए, तो उनसे उल्टे पुलटे सवाल करते हो बेमकसद की से। तो इसलिए फरमाया वलाकिन अक्सर नाती लाया, अक्सर लोग नहीं जानते इन बातों, जाहिल हैं जो इस तरह के सवालात करते हैं। और ये बता दो कि इसका इल्म किसी को नहीं है, ये भी साफ साफ बता दो ना, इस चक्कर में पढ़ो कभी कि हम तहकीक करेंगे क्या, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। जगह जगह ये फरमाया सूरह नबा में भी ना, अम्मा यतसालू, ये लोग किस चीज़ के बारे में सवालात कर रहे हैं, वहाँ भी ये अंदाज़ ये बता रहा है कि ये क्या इनको ये सवालात करने चाहिए। अम्मा यतसालू अनिन नबाइल अज़ीम, उस बड़ी खबर के बारे में तहकीक कर रहे हैं कि क़यामत कब होगी, तो वहाँ भी अंदाज़ ये बता रहा है कि ये कोई तहकीक की चीज़ नहीं है, बेवकूफ़ हो तुम्हें इसके इससे क्या लगेगा, तो उसकी तारीख मालूम हो, ये बस पता चल जाए कि आने वाली चीज़ है, तो आने वाली एक हादसा है तो उसकी तैयारी करो तुम। अब उसकी क्या सूरत होगी, क्या कैफियत होगी, क्या होगा, कैसे होगा, फलां होगा, इन तहकीकात की तुम्हें क्या जरूरत है। तो ये है अल्लाह के नबी की अल्लाह ताला कदर की तौफीक अता फरमाए, कुरान को भी हमें समझा दे। तो अल्लाह के नबी का काम क्या होता है, शरीयत बताना, दीन बताना, आमाल बताना, अल्लाह तक पहुँचाना, ये है अल्लाह के नबी का काम। ये तकवीनी चीज़ें, ये अल्लाह के नबी का कोई मनसब नहीं है ना उसकी ज़िम्मेदारियाँ हैं। इस तरह के सवाल बेमकसद सवाल हैं। कुछ मज़ीद बातें हैं कल अल्लाह ताला हमें सही समझ अता फरमाए। वाखिर दुआना।